अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। छींक आने पर पढ़ने की दुआ। छींक आने पर पढ़ने की दुआ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप भी घर बैठे ऑनलाइन कुरान करीम पढ़ना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर हमसे रब्ता कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि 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 अला कुल्ली हाल अला कुल्ली हाल अला कुल्ली हाल। अला कुल्ली हाल। तर्जमा अल्लाह अज़्ज़ा वजल का हर हाल में शुक्र है।